नमस्कार, आप देख रहे हैं डीपी न्यूज। आज प्रमुख देवस्थान में मोतीसरा ग्राम पंचायत के लादूराम जी मंदिर के बारे में हम बता रहे हैं। लादूराम जी का मंदिर ग्राम पंचायत मोतीसरा के तालाब के पर स्थित है। यहाँ मंदिर में खांसी के इलाज के लिए प्रसिद्ध है। दूर दूर से श्रद्धालु आते हैं और अपने खांसी के इलाज के लिए प्रसिद्ध जाल की पत्तियों को खाकर उनके गले में माला बनाकर पहनते हैं और लादूराम जी भगवान की कृपा से जल्द ठीक हो जाते हैं।